नमस्ते मैडम जी, चलो आपको घर छोड़ देता हूँ। अरे नहीं, मैं इस खटारा पे नहीं बैठूंगी, तुम यहाँ से जाओ। रुको, अभी दिखाता हूँ मैडम मैं आपको। रामू जल्दी से आओ, इसको सोने कलर का पेंट करो, इसको ऐसा पेंट करना जिसका किसी का भी ट्रैक्टर ऐसा ना हो। दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैडम को भी पता चले कि हमारे सब्सक्राइबर कितने अच्छे हैं और ट्रैक्टर हमारा कितना अच्छा है। सब कर देंगे लाइक सब्सक्राइब मेरे भाई। चलो अब मैडम को सबक सिखाते हैं। अरे रुको रुको, हमें भी बैठा लो। अरे नहीं, अब बर्तन साफ करना पड़ेगा आपको मेरे घर का। ठीक है, कर दूंगी। बैठो, फिर पीछे बैठ जाओ।